ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਰੁੜਾ ਤੂੰ ਕਹਾਂ ਗਿਆ ਤੂੰ ਕਹਾਂ ਗਿਆ ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਜਦੋਂ ਅਰੇ ਤੂੰ ਹੈ ਤੂੰ ਤੁਸੀਂ ਰੁੜਾ ਮੈਂ ਇਹ ਰਾਤਰੀ ਇਹ ਸੰਧਿਆ ਕਾਲ ਲੈ ਲੈਂਦਾ पीछे बैठे हमारा तो फर्स्ट टाइम लास्ट वो भी पारो चालने पे बंद हो जाएंगी। हम इतना संख्या बल खड़ा कर देंगे, हर एक घर तक आवाज जाए, हम एकत्रित हो और ये लड़ाई तब तक रहे जब तक हमारी तसल्ली नहीं होती। और ये जो भगवा ध्वज है, ये भगवा के साथ में हरा राष्ट्र ध्वज सिर्फ इसका प्रतीक। हम पहले भारतीय, लगने वाली 4G कंपनी भी भारतीय, सरकार हमारी, न्यायालय हमारे, सिर्फ एक संवाद चाहिए, भारत माता की वंदे, भारत माता की जय हिंद। When your right to life is affected, your fundamental right is affected, you have got your right to move the High Court and Supreme Court to protect your right. Dude, which are you? We will do it. Fellow citizens of Lokhandwala, sorry. Ismail Khan ji does not need any introduction. He is well known and he is suffering. He has more than 11 antennae at very high power radiation, which he has checked up, pointing to his flat. This building is at a higher height than the antennas facing him. This is against the regulations of the Department of Telecommunications, the Government of India. The Government of India, Department of Telecommunications guidelines says very clearly that the antenna cannot be fixed at a height when a building is opposite at a higher height. And that is what we have to fight jointly. And we thank Irfani for having come here and supported us. दो शब्द बोलिए इरफान, यू कैन स्पीक अबाउट No, there are things which took so much of time for us to get enlightened. Like, there was a need to produce more harvest, so there was fertilizer. Then, you know, we came to know what harvest we had. Then the cigarette lobby, you know, it took hundreds of years to prove that those cigarettes are harmful. इधर आ सकते हैं? इधर से कोई बात नहीं, मैं नीचे उतर जाता, टिकट देना जा। Nothing should be done on the sly. Yes. Everything should be done openly. If you want to put it up in residential areas, you should take the permission of the residents. Have a debate, have an open. What's happening? They take the permission of that building, but no permission has been taken from next to our building. But there are building people privately. The money and sometimes what happens, you know, I have a building, I have taken permission, but it's affecting you. Exactly. That's what I'm saying. The surrounding buildings have to be also taken into account. Surrounding buildings have to be taken into account. Because we are the ones bearing the brunt. It is not the question of taking anybody into confidence. We should take
science and law into confidence. The science will say there is no harm to anybody. Not the commitment of the that says yes and yes. That should not be the case. Then the law should come to protection. Law should take these are the areas that I need, sir. I am answering your question now. We have filed a public education. अरे ये लोग हटेंगे तब तो पीछे आ जाएंगे, अभी यहाँ के क्या करेंगे, उनको मिलेगा नहीं। मिला You can become a member, you can become an intervener. But the problem is, this was done 7 months back when your situation did not arrive to this far. And the problem. Madam, 99.99% of the citizens of India, I say, not only Bombay, are अर्चना, अर्चना क्या कर रही है? दादा क्या है? आप कर लो, कर लो, सॉरी आप कर लो यार। बेटा बेटा स्लोगन हो गया, स्लोगन दिख रहा भैया, यहाँ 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 बस बस सिट डाउन सिट डाउन सिट डाउन। हाँ जी आप छुप गए इमान जी, एक ऐसा करें ना, एक बेबी को आपने ले लीजिए ना, नहीं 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 तो आप बोले कोई बात नहीं, आप ट्राई करो। सर जी थोड़ा सा सर जी
तो कई बार क्या होता है कि गवर्नमेंट होती है उसकी इंटेंशन अच्छे होते हैं लेकिन नीचे लेवल पे किस तरह से कई बार रूल्स फ्लॉन्ट होते हैं तो वी जस्ट वांट टू हम लोगों का ध्यान अट्रैक्ट करना चाहते हैं और गवर्नमेंट का भी करना चाहते हैं ताकि उनका जो इंटेंशन है वो सही हो डेवलपमेंट हो बट वो लोगों के लिए हो डेवलपमेंट नहीं मैं किसी ब्रांड के साथ नहीं जुड़ा हुआ इस तरह किसी ब्रांड के साथ नहीं जुड़ा हुआ इंटरव्यू लगाए लेकिन नहीं मैं किसी के साथ नहीं जुड़ा हुआ नहीं मैं नहीं जुड़ा हुआ सर आप क्या कहना चाहेंगे आज 4G टावर्स के ऊपर जो रैली निकली है चरपान शायद ब्रीफ बताना चाहेंगे एग्जैक्टली क्या है क्या नुकसान होता है इस रेडिएशन से कुछ बताना चाहेंगे सी जैसे अभी 3G और 4G चल रहा है 3G works on 1900 to 2100 megahertz, whereas 4G will work now on 23 megahertz, whereas जो हमारे घर में microwave होते हैं वो 2500 megahertz पे चलते हैं so that means we are coming closer to the microwave so which is very unhealthy and which can cause cancer so we have to be very careful with small kids pregnant ladies and especially elder senior citizens because it can cause cancer तो आज जो रैली निकलने वाली है उसके बारे में बताएंगे कि रैली कहाँ से और एक मिनट ये जो केस हुए हैं उषा किरण बिल्डिंग में जिनके सामने ये मोबाइल टावर्स लगे हुए हैं वहाँ पे उसके अंदर ये 5 केसेस ऐसे आए हैं जिसमें दे हैव गॉट कैंसर एंड दैट इज बीन प्रूव एंड वी हैव ये जो साइलेंट बाज आज हमने रखा है ये दिस इज अ अवेयरनेस कैंपेन हम इस लोगों को सिटीजन को सबको जागरूक करना चाहते हैं उनको इन्फॉर्मेशन देना चाहते हैं ये जो रेडिएशन आज बच्चे जो छोटे छोटे गैजेट्स जो वाईफाई पे चलते हैं हाथ में लेके घूमते हैं उसमें इतना हाई रेडिएशन है बच्चे प्रेग्नेंट लेडीज एंड सीनियर सिटीजन इनका इम्यून लेवल बहुत लो होता है जिसके वजह से दे कैन ईजिली गेट अफेक्टेड हाफ एन आवर अगर आप आधा घंटा इसको यूज करते हैं मोबाइल को तो बच्चे के ये जो रेडियो एक्टिव वेव हाँ जी तो उनका कंसंट्रेशन लेवल उनका परफॉर्मेंस लेवल बहुत बुरी तरह अफेक्ट करता है इरफान जी क्या कहेंगे मतलब आज रैली जिस तरह की से निकल रही है लेकिन सरकार कहीं ना कहीं बहुत वीक पड़ती है दरख्वास्त सुनाया नहीं जाता तो उसके ऊपर आप क्या कहेंगे सरकार को भी अवेयर करना चाहते हैं सरकार का इंटेंशन अच्छा होता है कई बार लेकिन जो नीचे का होते हैं जो नॉर्म्स लागू करते हैं वो कई बार जो है फ्लॉन्ट करते हैं तो सरकार को भी पता चलना चाहिए कि उनका इंटेंशन अच्छा है बट कई जगह जो है उसको रूल्स नॉर्म्स जो है वो फॉलो नहीं होते सुजीत जो ये पूरी एक्सरसाइज इतने सारे लोग जुड़े हैं आपके साथ पूरी लोकल नाला सोसाइटी के तो आगे आप क्या मेजर्स ले रहे हैं इसको ऐसा है बीस जब हमने ये शुरू किया था हम सिर्फ 5 लोग थे 5 के 50 हुए 50 के आज 500 हैं वी हैव अ कोर ग्रुप जो हमारा कोर ग्रुप 30 लोगों का है हम जहाँ जहाँ जिन लोगों को इससे तकलीफ होगी वो हमें अप्रोच कर सकते हैं हमारे से जितना बनेगा इन वॉट एवर मैनर हम उनको मदद करेंगे एंड वी विल गो एंड वी विल डू आर पीस साइलेंट मार्च एंड मेक द अथॉरिटी एंड द सिटीजन अवेयर अबाउट द हार्मफुल इफेक्ट ऑफ रेडिएशन और जैसे जैसे सोसाइटी डेवलप हो रही है एक नॉर्मल जिंदगी जीने के चैलेंजेस उतने ही बढ़ते जा रहे हैं जैसे कि आप सब्जियों में जितना फर्टिलाइजर यूज होने लग गया आपको पता नहीं उसके इफेक्ट क्या हो रहे हैं तो ये हर आम आदमी का एक कहीं ना कहीं रिस्पॉन्सिबिलिटी है अपनी तरफ कि वो जाने जो वो यूज़ कर रहा है उसके इफेक्ट्स क्या है तो मोबाइल हम यूज़ तो कर रहे हैं उसकी फैसिलिटी तो आपको पता है लेकिन उससे किस तरह के आपको आपकी ज़िंदगी में फ़र्क पड़ा है आपकी हेल्थ में फ़र्क पड़ा है वो आपको पता होना चाहिए और ये ऐसा नहीं है कि मोबाइल को बंद कर देना चाहिए बट नॉर्म्स फॉलो हो ताकि लोगों की हेल्थ जो है उस तरह से अफेक्ट ना हो इरफान आप जहाँ रहते हैं जिस बिल्डिंग में आप रहते हैं आपने भी इनिशिएटिव लिया इस चीज़ के लिए उसके बारे में बताना चाहिए मेरे पर जब आके पड़ती है तो मैं तो एक्टिविस्ट हूँ नहीं जब मेरे पर आके पड़ती है तो मैं यू नो मेरे पास और कोई चारा नहीं है आप लोग हैं आप लोग लोगों से बात कर सकते हैं
लोगों को बता सकते हैं। तो यही मैं कर रहा हूँ क्योंकि मैं थोड़ा इससे सफ़र कर रहा हूँ, इसलिए मैंने आके मुझे लगा कि आपको बताना चाहिए, लोगों को बताना चाहिए, डिपार्टमेंट्स को बताना चाहिए जो इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है। थैंक यू। इरफान सर, इरफान जी, इरफान जी, पीछे पीछे हो ना यार, कौशल आ जाओ आगे, थोड़ा थोड़ा पीछे, पीछे इरफान जी, इरफान जी थोड़ा, अरे पार्टी है ना, कैन यू प्लीज मूव लिटिल बैक प्लीज फॉर अ फोटो ऑप, मेरे को बिहाइंड थोड़ा बैनर दिखने दो, पिक्चर्स प्लीज, सॉरी डन थोड़ा पीछे जाएंगे तो फ्लैग ऑफ, थोड़ा थोड़ा पीछे, पीछे और कहाँ, खाली कहाँ जाओगे, पीछे सर, थोड़ा स्लाइड टू ऐड, शालिनी मैम हैज कम एज अ नॉर्मल सिटीजन and she has helped in all the way to get us all the permissions for this. Yahan se toda, we are highly thank you, thank you ma'am, thank you so much, excuse me thoda maage aaj, ye koi political rally nahi hai, ha sir, citizen aayi hai, humko help kar denge, सर थोड़ा और पीछे, थोड़ा क्राउड आ जाए, कैन आई रिक्वेस्ट एवरीवन टू मूव बैक प्लीज, थोड़ा थोड़ा पीछे, सॉरी थोड़ा पीछे, पारुल गो बैक, थोड़ा और गो बैक, फील रियली हाई विजिट एवरीवन, जस्ट स्टेप बैक, वन स्टेप बैक, हां कर दो अरुण जी, थोड़ा साइड, पंडित साहब, एक्सक्यूज मी, हमारे बीच में जो पंडित जी, अशोक पंडित जी है, अरे हाय, हाय पंडित, so we'll do the official flag off now, Sudhir, yeah, so yes, this is the okay. official flag off, please, thoda piche padenge, bahut thoda piche jayenge na, pura sir, one step, please one step back, we not get any shot, thoda maar de, yeah yeah, aage jo hai, ha bhai Sudhir, chaliye abhi theek hai, मैडम झंडा नहीं दिख रहा, अरे हेलो मैडम, थोड़ा आप पीछे है ना, फ्लैग नहीं दिख रहा, मैडम फ्लैग कवर हो रहा है, मैडम फ्लैग कवर हो रहा है, आप थोड़ा पीछे रहिए, हाँ इरफान जी, सर थोड़ा नीचे, सर सरना सांग ना, चार चार लोग मार्केट में जाकर
ग्रीन एकर ग्रीन एकर तो पावर हे घेऊन ये ना पावर कितना पकड़ के लाएगा रे मेरे को ले चल यार कहाँ घुस रहा है भाई मेरे में करो सही तक I've been showing it to the cars.
सॉरी शालिनी के नाम शालिनी मैंने बोला We have a few words to say. Green Acres is also facing the same problem. We have a tower just next to our building, and all the antennas are facing our one building completely. So you know what state we'll be in soon if it is functioning. So we need to do something about this, and that is the reason why we've all got together. We start with one and then we spread out towards all over Bombay. It's not only going to be limited to Lokhandwala or Green Acres, it's going to go on. And that too is an illegal tower. That ground, on the ground it is on. So we need to do something. We need to get all this from the RTI. By RTI we come to know it's an illegal tower. We filed an RTI. We've got a reply. And we've got a reply that it's an illegal tower. तुम नहीं बोलो तो तू यार एकदम आगे ही जाता है हम सब पीछे खड़े हैं लोग क्या right in the club, you know, right in the children's play area there's one more tower, and not only the play area there's a swasthya kendra over there which runs from morning 7 to night 9. The swasthya kendra is also just under the tower. Just believe me, the swasthya kendra is under the tower. There's an NGO running over there. Also, there are senior citizens. Yeah, and behind us, Ryan International. And the clearly states it's an illegal tower. So, no, 1 minute. Green Acres is sandwiched between two towers. That is important. You must know that Green Acres is sandwiched between two towers. Yeah, so the market guys, through the market. आओ पंडित जी, आओ पंडित जी, आप आगे आओ, आप आगे चलो, हम तुम्हारे साथ हैं। प्लीज वॉक सर। चलते रहो। चल ठीक है, आ रहा हूँ।